बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरा नाम सैयद जाफ़र हुसैन शाह है। मैंने 3-4 साल से बहुत इलाज करवाया, कमर दर्द, मोहरों का दर्द था, दवाई खाता रहा तो ठीक था। मैं फिर इधर आया हूँ आमिर शहजाद साहब के पास। माशाल्लाह 100% मेरा बिल्कुल दर्द ठीक है। मैं सब लोगों से यही रिक्वेस्ट करूँगा कि आप इधर आएँ, गोलियों टीकों से बचें, ऑपरेशन से बचें। इंशाल्लाह आपको अल्लाह शफ़ा देगा। कहाँ से हैं? हम ज़िला रहमियार खान से आए हैं।